कह दो इन लोगों ने लड़कियों को बेहोश नहीं किया। ओ हाँ, दोनों बेहोश हैं। चलो तो फिर शो शुरू करते हैं। काउंटडाउन दो। 3, 2, 1। डॉक्टर आगे गहरी सांस लो। बैग एग्जिट तक पहुंच चुका है। डिपार्चर के मेन गेट पर है। पीछे 2 बंदे हैं। मैं समझ गया टकी, दूसरे गेट से निकल रहा हूँ। वैसे रख, पेपर दे। अरे ये क्या? वो टैक्सी के पास जा रहा है। नंबर है 49502। नेथन, तुम्हारी जरूरत है। आ गया। जे तुम्हारा लोकेशन? मैं अभी एयरपोर्ट से बाहर आ रहा हूँ। सर मिस्टर बैकर, सुनिए सर, नहीं, मैं आपके साथ नहीं आ सकता। 2 बंदे गाड़ी के आपको साथ आना ही तैयार होगा, हैं। सर। नहीं प्लीज। रुकिए सर, एक मिनट, एक सवाल है सर।